things are not the same things, they are different. Okay, tense is related to verb form and time is a universal concept. It may be present time, past time or future time. In the previous class, we had discussed about simple present tense, right? Today we shall start present continuous tense. Tense is related to verb form. Okay, any work is continued at present time. Any work is continued at present time. This will be called present continuous tense. It is used to express an action which is going on at the time of speaking. At the time of speaking, if any work is going on, any action is going on, then this tense will be present continuous tense. Structure: subject plus am is are plus before plus object plus complement. Now we have to consider for which subject am will be used and for which subject is will be used. Okay, this we have to see. For I, am will be used. Singular subject, he, she, it, name. These are singular subject. Is verb will be used and for I am will be used. I is also singular subject, but I remains exception. Okay, and we, you, they, plural subjects. The verb will be used are. So for the singular subject, is will be used. For the plural subject, are will be used. Okay? Okay. Very good. I is exception, though it is a singular subject. Now some examples. The teacher is teaching us English grammar.
द टीचर सब्जेक्ट टीचर इज सिंगुलर सो वाव विल बी आल्सो सिंगुलर वी फॉर टीचिंग अस ऑब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट इंग्लिश ग्रामर व्हाट इज कॉम्प्लीमेंट दैट गिव्स मोर इंफॉर्मेशन अबाउट द सब्जेक्ट एंड द ऑब्जेक्ट हियर वी आर गेटिंग इंफॉर्मेशन अबाउट द ऑब्जेक्ट व्हाट द टीचर इज टीचिंग English grammar. This is compliment. Next example. The school is providing us with online education. The pronunciation of this word is education in British English, but we pronounce as American, then it will be pronounced as education. In American English, education, and in British English, education. Okay. Provide के बाद हमेशा preposition with लगता है, इसको ध्यान में रखना है. कुछ हम लोग को we have to learn more and more for which verb what preposition is used. Okay. Anything to ask? Now third example, we are completing the CW. यहां पर our CW का यूज नहीं करेंगे, ठीक है? हम लोग अपना ही सी डब्ल्यू कंप्लीट करेंगे ना, तो आवर रॉन्ग हो जाएगा. हाँ, इसलिए द ही राइट है. जो नाउन के पहले जो वर्ड यूज होता है उसे बोलते हैं डिटरमिनर. तो आवर भी डिटरमिनर हो गया, द इज आल्सो डिटरमिनर, बट एनी हाउ वी हैव टू यूज बिफोर द नाउन डिटरमिनर. आवर यूज करेंगे तो वो रॉन्ग हो जाएगा, द इज राइट. अब अगर इसको हम नेगेटिव करते हैं तो वेरी इजी टू चेंज दिस सेंटेंसेस इनटू नेगेटिव, बिकॉज वी ऑलरेडी हैव हेल्पिंग वर्ब. हेल्पिंग वर्ब होने से हमें परेशानी नहीं है. सिंपल प्रेजेंट टेंस में हेल्पिंग वर्ब नहीं था. यस्टरडे वी हैड डिस्कस्ड इट. फॉर एग्जांपल, He goes to school. No helping verb. Goes main verb. So, उससे हम helping verb do does निकाले थे. We know that in every verb form, do is hidden. He goes, does hidden. We go, do hidden. लेकिन helping verb होगा तभी negative form होगा. ये ध्यान रखना, सीधा नहीं. इसमें तो आसान है. द टीचर इज नॉट टीचिंग अस, नहीं. एंड व्हाट विल बी नेगेटिव ऑफ दिस सेंटेंस? द स्कूल इज नॉट प्रोवाइडिंग अस विद ऑनलाइन एजुकेशन. आपको लगता होगा थोड़ा सा और ये विद कहां से लगा दिया चार जी, लेकिन ये आपको लगाना जरूरी है क्योंकि प्रोवाइड के बाद प्रीपोजिशन भी आता है. इन सब बातों का ध्यान रखना है. थर्ड नंबर, वी आर कंप्लीटिंग द सी डब्ल्यू. व्हाट विल बी नेगेटिव? वी आर नॉट कंप्लीटिंग, ठीक है ना. इसमें तो आसान है, बिकॉज वी हैव द हेल्पिंग वर्ब. यस. और अगर इंट्रोगेटिव हम बनाते हैं तो भी आसान है.
केवल हेल्पिंग वर्ब को पहले करना है। इंट्रोगेटिव बनाते हैं इसको, इज द टीचर टीचिंग अस इंग्लिश ग्रामर क्वेश्चन मार्क, नहीं इज, हाँ पहले वर्ब पहले प्लेस करेंगे बिफोर द सब्जेक्ट, इज द टीचर टीचिंग अस इंग्लिश ग्रामर। उसी प्रकार से इज द स्कूल प्रोवाइडिंग अस विथ ऑनलाइन एजुकेशन क्वेश्चन मार्क लगा देंगे। आर वी कंप्लीटिंग द सी डब्ल्यू, लेकिन उसमें जब हम बनाते थे सिंपल प्रेजेंट टेंस में इंट्रोगेटिव ही गोज टू स्कूल, तो हमको हेल्पिंग वर्ब पहले लाना पड़ेगा। गोज में हिडन क्या है, डज, डज ही गो टू स्कूल, इसमें हेल्पिंग वर्ब नहीं होता है, तो जो हिडन है उसको निकालना होता है, राइट ना। इन द प्रीवियस क्लास वी हैड डिस्कस्ड इट, यस वेरी गुड। केवल हम एक इसको हम नेगेटिव इंट्रोगेटिव बनाते हैं, नंबर वन isn't, contestation form में isn't the teacher teaching us English grammar, question mark, ये नेगेटिव भी हो गया और इंट्रोगेटिव भी हो गया। इंट्रोगेटिव इसलिए क्योंकि इज वर्ब को सब्जेक्ट के पहले प्लेस किए हैं और कॉन्ट्रेक्शन फॉर्म नहीं, क्या नॉट है, जो नॉट है ना, इसीलिए नॉट है। और इसको अगर हम फुल फॉर्म में लिखेंगे तो हो जाएगा इज द टीचर नॉट टीचिंग अस इंग्लिश ग्रामर, अब इसको फुल फॉर्म कर दीजिए। इज वो आपको पहले लाए सब्जेक्ट के पहले, इंट्रोगेटिव हो गया, नॉट कर दिए तो नेगेटिव हो गया, लेकिन इसको इंट्रोगेटिव नेगेटिव नहीं बोलते हैं, इसको बोलते हैं नेगेटिव इंट्रोगेटिव कॉन्ट्रेक्शन में ऐसा। अब टू सेंटेंसेज आर लेफ्ट, टू एंड थ्री, यू विल चेंज देम इनटू नेगेटिव इंट्रोगेटिव। ये आपका होमवर्क हुआ, अभी क्लास समाप्त नहीं है, दूसरा अभी स्टार्ट करेंगे। और इसका नेगेटिव तो बहुत आसान था, इंट्रोगेटिव भी आसान था, नेगेटिव इंट्रोगेटिव हम लोग डिस्कस कर चुके हैं। आपसे एक क्वेश्चन भी हुआ कि नेगेटिव कैसे हुआ, तो वो भी डिस्कस हो गया। अब ये जो दो बचा हुआ है टू थ्री, यू विल कंप्लीट एज एच डब्ल्यू। नाउ टेक द स्क्रीनशॉट एंड बहन, वन बहन विल पोस्ट इट इन हर ग्रुप एंड वन भैया विल पोस्ट इन बॉयज ग्रुप। ओके टेक द स्क्रीनशॉट, बहुत अच्छा, इसको डाल दीजिएगा ग्रुप में बाद में। नाउ आई एम गोइंग टू रब इट आउट, ठीक है, कल कुछ स्टूडेंट को परेशानी हो रही थी तो फिर हमने भेजा था उसे। शल आई रब इट आउट, यस ओके। नाउ प्रेजेंट परफेक्ट, what will you pronunciation, perfect, not perfect, perfect, perfect means completed, any work is completed at present time is called present perfect tense।
इट इज यूज्ड टू एक्सप्रेस एन एक्शन कंप्लीटेड इन द पास्ट टाइम इन द इमीडिएट पास्ट कंप्लीटेड इन द इमीडिएट पास्ट अभी अभी खत्म हुआ है क्योंकि परफेक्ट मीन्स हम जानते हैं कंप्लीटेड जस्ट इट इज कंप्लीटेड इमीडिएट अभी अभी खत्म हुआ स्ट्रक्चर सब्जेक्ट प्लस हैज ऑब्लिक हैव प्लस V3 जो भी परफेक्ट होगा V3 होगा चाहे पास्ट परफेक्ट हो या फ्यूचर परफेक्ट हो V3 प्लस ऑब्जेक्ट प्लस कॉम्प्लीमेंट नाउ द क्वेश्चन इज फॉर विच सब्जेक्ट वी यूज हैज एंड फॉर विच सब्जेक्ट वी यूज हैव हेल्पिंग वर्ब दीज आर द हेल्पिंग वर्ब्स एंड दिस इज द मेन वर्ब I, he, we, you, they are plural subject. And we use for these subjects have. He, she, it, name, singular subject, and these singular subjects take has helping verb. अब देखिए इन प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस में आई के साथ एम लगा था वो अपवाद में है अब देखिए आई के साथ में प्लुरल हैव लग रहा है क्यों ऐसा होता है आई एक्सेप्शन के रूप में है और आई मीन्स आई बहुत ईगो होता है अपने सामने हम किसी को कुछ नहीं समझते हैं इसलिए हमेशा इनके साथ परेशानी होती है हमेशा हम लोग को आई से हटके सोचना चाहिए हम लोग वी है नॉट इंडिविजुअल आई इसलिए आई के साथ कभी एम लगता है आई सिंगुलर है फिर भी हैव का यूज हो गया ओके नाउ लेट्स सी सम एग्जांपल्स द कोविड patient has returned from the hospital. What is subject? The COVID patient. Singular subject has V3 returned. No object here. मैंने कहा है किसी सेंटेंस में ऑब्जेक्ट नहीं भी रह सकता किसी सेंटेंस में कॉम्प्लीमेंट नहीं भी रह सकता किसी सेंटेंस में ऑब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट दोनों रह सकता From the hospital क्या है कॉम्प्लीमेंट ऑब्जेक्ट हम उसे कहते हैं जिस पर एक्शन का प्रभाव पड़े इंपैक्ट ऑफ द वर्ब वर्ब का प्रभाव पड़े नंबर टू डॉक्टर्स
have instructed him to remain in isolation. डॉक्टर्स देखिए प्लुरल सब्जेक्ट है, नॉट ओनली सिंगल डॉक्टर। और अगर डॉक्टर होता तो द डॉक्टर होता, प्लुरल रहने से द का यूज नहीं होता है, या होगा तो किसी पर्टिकुलर सेंस में होगा। जिस डॉक्टर्स को हम, पांच डॉक्टर्स हैं सभी को हम जान रहे हैं, तो इन दैट केस we can use the article with plural subjects. General sense में doctors के साथ plural subject के साथ the का use नहीं होता। इन छोटी मोटी बातों को we should keep in our mind. ठीक है, plural subject है, plural verb, भीतरी, him यहाँ object है, to remain in isolation complement. ओके, ओनली टू सेंटेंसेस। नाउ वेरी इजी टू चेंज दिस सेंटेंसेस इनटू नेगेटिव फॉर्म बिकॉज वी हैव ऑलरेडी द हेल्पिंग वर्ब। इफ वी हैव द हेल्पिंग वर्ब नो एनी प्रॉब्लम। डू वी हैव द प्रॉब्लम? नो नो। व्हाट विल बी नेगेटिव फॉर्म? The COVID patient has not. But very good. Very good. Doctors have not. Very good. Now, if we have to change these sentences into interrogative form, then what will be interrogative form of this one? पहले हम verb को वेल डन, वेरी गुड। तो हम वर्ब को, हेल्पिंग वर्ब को, हाँ हेल्पिंग वर्ब को सब्जेक्ट के पहले रखते हैं, केवल इतना ही करते हैं। हैज द कोविड पेशेंट नॉट रिटर्न। उसी प्रकार से इन एग्जाम्पल नंबर टू, हैव डॉक्टर्स इंस्ट्रक्टेड हिम। वेरी गुड। नाउ नेगेटिव इंट्रोगेटिव, हैजंट, हैजंट द कोविड पेशेंट रिटर्न्ड फ्रॉम द हॉस्पिटल। क्वेश्चन मार्क, क्वेश्चन मार्क। और अगर फुल फॉर्म में लिखते हैं देन हैज द कोविड पेशेंट नॉट रिटर्न्ड फ्रॉम द हॉस्पिटल। अब जो एक बचा है नंबर टू, एज होमवर्क यू विल चेंज इट इनटू नेगेटिव इंट्रोगेटिव। ठीक है, अब एक और हम लोग देखते हैं, आज प्रेजेंट समाप्त करेंगे।
हाँ टेक द स्क्रीनशॉट। ओके प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस बिकॉज इन द स्पेलिंग ऑफ कंटिन्यूअस जनरली स्टूडेंट्स कमिट मिस्टेक हियर। कोई काम पूरा होने के बावजूद भी कंटिन्यूड है फॉर ए लॉन्ग टाइम इट इज used to express an action which started some time before in the past but is still going on अभी भी continued है। structure subject plus has been oblique have been plus before plus complement complement में आपको since for का आप use कर सकते हैं तो नो प्रॉब्लम। फॉर द सिंगुलर सब्जेक्ट वी हैव टू यूज हैज बीन। फॉर द प्लुरल सब्जेक्ट्स वी यूज द वर्ब हैव बीन। नो एनी प्रॉब्लम? एनी प्रॉब्लम? वेरी गुड। नाउ टेक द एग्जांपल्स। द बेबी हैज बीन स्लीपिंग for 2 hours. Now see here, subject the baby singular, verb also has been singular, before sleeping, complement में चूंकि ये period of time show कर रहा है, not point of time, तो for लग जाएगा। हाँ अगर वो पॉइंट ऑफ टाइम को शो करेगा मंडे से, ठीक है ना, तो वो लगेगा या फिर 2 PM से 1 PM से, लेकिन ये 2 hours है पीरियड ऑफ टाइम, निश्चित समय नहीं है, इसलिए 2 का यूज हुआ। रोहित शर्मा has been batting since Thursday, today is Friday and yesterday was Thursday, yes, तो point of time है Thursday, इसलिए since का use हुआ। ओके वेरी गुड। हाँ नहीं अब इसका नेगेटिव में नेगेटिव आपको देखना है ओरली,
इसको हमको चेंज करना नेगेटिव में, व्हाट विल द नेगेटिव फॉर्म? वेरी गुड, ये वर्ब फ्रेज हो गया, ये वर्ब नहीं है, वर्ब फ्रेज है। अगर एक से अधिक वर्ड रहे वर्ब में, दैट विल बी कॉल्ड वर्ब फ्रेज। तो इसके बीच में नॉट लगाना है, ये ध्यान में रखना है, यहां पर लगेगा नॉट। और अगर इसको इंट्रोगेटिव बनाएंगे तो से has the baby not been sleeping for 2 hours? Very good. No, only interrogative. Has the baby been sleeping for 2 hours? Very good. Has the baby been sleeping? Only interrogative. And second sentence, has Rohit Sharma been batting? केवल helping verb को, एक वर्ब को प्लेस कर रहा है पहले बिफोर द सब्जेक्ट। और फॉर क्या तो इंट्रोगेटिव होगा, अभी इंट्रोगेटिव बना रहे हैं। हाँ, और नेगेटिव बनना है तो रोहित शर्मा हैज नॉट बीन, यहां पर नॉट लगेगा। वर्ब फ्रेज में बीच में लगता है, दो वर्ब के बीच में लगेगा नॉट। और कॉन्ट्रेक्शन बनाना है नेगेटिव इंट्रोगेटिव में, तो कॉन्ट्रेक्शन फॉर्म में हैजेंट द बेबी बीन स्लीपिंग, हैजेंट द बेबी बीन स्लीपिंग, या फुल फॉर्म में हैज द बेबी not been sleeping, full form में has the baby not been sleeping, contraction में hasn't the baby been sleeping, this will be your homework, okay? इसमें भी था continuous में और perfect में and project perfect continuous में जो भी sentence given है उसका आपको नेगेटिव इंट्रोगेटिव फॉर्म करना है। Okay. If you have anything to ask, then take the screenshot and you will post it in your group. One Bahan in Bahan's group, one Bhaiya in Bhaiya's group. Okay. Now I am leaving the class.